नमस्कार, राधे राधे। ऐसे कई सारे पेशेंट्स हैं जो लगातार मैसेज के द्वारा या फ़ोन्स के द्वारा पूछते हैं, जिनकी एक कॉमन समस्या होती है कि सर हमें नींद में खर्राटे बहुत ज़्यादा आते हैं और खर्राटों के साथ-साथ हमें लगता है कि रात में नींद अच्छी से नहीं आई, सुबह उठते हैं तो भी झपकी आती है, नींद आती है और पूरा दिन थकान-सा रहता है। तो ऐसे पेशेंट्स के लिए अगर विशेष तौर पे आपकी फैमिली में कहीं न कहीं किन्हीं को डायबिटीज़ है, मदर-फादर को हो या भाई-बहनों को हो, ऐसा देखा गया है कि ऐसे पेशेंट्स जो नींद और खर्राटों से पहले से पीड़ित हैं, जिनको ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया नामक बीमारी हो सकती है, ऐसे पेशेंट्स में डायबिटीज़ होने का भी खतरा ज़्यादा होता है। मूल कारण होता है इसमें इंसुलिन रेजिस्टेंस। इंसुलिन रेजिस्टेंस इस वजह से आती है कि जो आपकी कोशिकाएँ हैं, उनके ऊपर इंसुलिन ठीक से काम नहीं कर पाती या कोशिकाएँ इंसुलिन से रिस्पॉन्ड नहीं करती। जिसका फल होता है कि जो शुगर है वो आपके ब्लड में बहुत तेज़ी से बढ़ता है और इसका फलसफा होता है कि आपको डायबिटीज़ हो सकता है। तो नींद और खर्राटों से इस बीमारी से डायबिटीज़ होने का खतरा बढ़ सकता है। धन्यवाद। राधे राधे।